अच्छा बताओ बेटा, देवताओं और राक्षसों के बीच में जो समुद्र मंथन हुआ था उसमें क्या निकला था? बोलो। कल्प वृक्ष। वेरी गुड। और क्या निकला था? कामधेनु। वेरी गुड। और लास्ट में जो निकला था वो क्या था? बोलो। कफ अमृत। वेरी गुड। सच ही तो है, किसी भी पुरानी खांसी, दमा, गले का बैठना, काली खांसी और कफ में अमृत का काम करता है। शुद्ध जड़ी बूटियों से निर्मित अंतर्मना हर्बल कफ अमृत सिरप, आपके गले का असली अमृत।